हाय दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे गुड़ के चॉकलेट के लड्डू। सबसे पहले हम सरसों का तेल तावे पे गरम करेंगे, फिर अदरक को कद्दूकस करके पका लेंगे। फिर हम उसमें 1.5 वेली गुड़ अदरक में मिक्स करके थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। जब हमारा गुड़ पक जाए तब ठंडा होने पे छोटे छोटे लड्डू बना लेंगे। ये चॉकलेट के लड्डू सर्दियों में बच्चों के लिए बहुत ही लाभकारी है। ये देखिए, इस बच्चे को खांसी आ रही है। अब मैं इस बच्चे को ये चॉकलेट वाले लड्डू खिलाऊंगी, जिससे इसकी खांसी छूमंतर हो जाएगी। ये लीजिए, खाइए, खा लो, खा लीजिए, पूरा खा लीजिए, मुंह के अंदर डालिए। ये देखिए, खा रहे हैं। कैसा लगा आपको चॉकलेट वाले लड्डू खा के? अच्छा लगा? अब देखिए, इनकी खांसी छूमंतर हो गई है।